ये नेशनल कंप्रेसर है, कस्टमर की तरफ से आया। ये बंदी का मसला है, इसमें चेक करके बताएगा बच्चा वाला। करा भाई, चेक करा उसको। सीरीज बोर्ड स्टार्ट कर, देख के सेफ्टी ज़रूरी है पहले। कर दी। अब कॉमन रनिंग की स्टार्टिंग समझाइए। कॉमन रनिंग कॉमन कौन सी है इसकी? सही है, तार जल रहा सही है, शार्ट नहीं है, सही है। ये वाले तार में मिला, दोनों में मिला, सही है। उस तरफ मिला, सही है। मिला कॉमन में मिला, कॉमन, हाँ कॉमन रनिंग कर दी। स्टार्टिंग में मिला, सही है। इसकी स्टार्टिंग कहीं भी सारी देगी, ठीक है। फिर बॉडी शार्ट देगा, बॉडी शार्ट देगा बोर्ड। और कॉमन में मिला, कॉमन, हाँ कॉमन बॉडी शार्ट मिला, कॉमन बॉडी शार्ट मिला, सही है। कंप्रेसर ये सारी ख़राब है, नेशनल कंप्रेसर की स्टार्टिंग कहीं भी है, ठीक है सर। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है, जिसको काम नहीं आता ये काम सोशल मीडिया से भी सीख सकता है, ठीक है। ये 1 मिनट 17 मिनट की 2 मिनट की बनाई वीडियो, सही है ना। आपको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर को आगे पहुँचाएँ। आपका शुक्रिया, और आगे वीडियो को मिलते हैं अगले दिन।